الله أكبر. السلام عليكم وبركاته. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال الله تعالى في مقام آخر: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. پچھلے درس میں ہم نے آپ ساتھیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی کے متعلق بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھی جو ہے وہ پہنی تھی اور دائیں ہاتھ اور بائیں ہاتھ دونوں کے اندر، اور 6 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ انگوٹھی پہننا شروع کی، کیونکہ 6 ہجری میں آپ نے خطوط لکھے بادشاہوں کو، قیصر و کسریٰ اور دوسرے ممالک کے بادشاہوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطوط لکھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ اگر آپ نے سٹیمپ نہ لگائی، مہر نہ لگائی اور آپ کی اگر کوئی مہر نہ ہوئی تو بادشاہ جو ہیں وہ قبول نہیں کرتے پھر ایسے خطوط کو، تاکہ تصدیق ہو جائے کہ یہ آپ کی طرف سے یہ خط ہے، آپ کی طرف سے یہ تحریر ہے. تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھی جو ہے وہ بنوائی، اور اس کے اوپر لکھا ہوا تھا 3 سطروں میں، اوپر لکھا ہوا تھا محمد اور نیچے رسول اور نیچے اللہ. تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ انگوٹھی کے اوپر لکھی ہوئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خط لکھتے پھر اس کے اوپر مہر کے طور پر انگوٹھی لگاتے، تاکہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ خط اور تحریر جو ہے وہ ہے. تو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگوٹھی پہنی دائیں ہاتھ کے اندر بھی اور بائیں ہاتھ کے اندر بھی، اور اسی طرح یہ انگوٹھی جو ہے چلتے چلتے پھر خلفائے راشدین تک پہنچی، یعنی حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ انگوٹھی جو ہے وہ پہنچی، اور وہ اسی طرح مطلب سرکاری جس طرح ایک مہر ہوتی ہے، جس طرح وکیل ہیں، جج ہیں، قاضی ہیں، وہ فیصلے کرتے ہیں یا وہ فتویٰ لکھتے ہیں اپنی سٹیمپ اور مہر اور سگنیچر، تو اسی طرح صحابہ کرام بھی رضوان اللہ علیہ اجمعین، خلفاء راشدین بھی اس سٹیمپ کا استعمال کرتے تھے. اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر وہ انگوٹھی جو ہے ایک کنویں کے اندر گر گئی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انگوٹھی بطور مہر کے استعمال ہوتی تھی وہ دیر عریس ایک کنواں تھا، اس کنویں کے اندر وہ انگوٹھی گر گئی، پھر اس کے بعد نہیں ملی. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں: اتخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتما من ورق فکان فی یدہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی ایک انگوٹھی بنوائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھی، ثم کان فی یاد ابی بکر و یاد عمر، اور اسی طرح ابو بکر صدیق کے پاس بھی وہ انگوٹھی پہنچی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اور پھر حضرت عمر کے پاس پہنچی، ثم کان فی یاد عثمان، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں وہ انگوٹھی آئی، حتی واقع فی بیر عریس، اور بیر عریس جو ہے وہ کنویں کے اندر وہ انگوٹھی گر گئی. نقش محمد الرسول اللہ، اس کے اوپر نقش جو تھا پہلی سطر میں محمد، دوسری میں رسول اور تیسری میں اللہ، یہ نقش موجود تھا انگوٹھی کے اوپر اور وہ کنویں کے اندر گر گئی، پھر وہ انگوٹھی نہیں ملی. آج جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کے بارے میں، باب ما جا فی صفت سیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کے متعلق ابھی جو ہے وہ تفصیل آپ کے سامنے آئے گی. اس تلوار سے پہلے آپ نے جو حدیث سنی ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس چیز کے متعلق تھی؟ جو حدیث آپ نے سنی کس چیز کے متعلق تھی؟ انگوٹھی کے متعلق. اور اس کے بعد امام ترمذی رحمہ اللہ نے آگے ایک باب باندھا کہ
आप सल्लम की तलवार के मुताबिक। तो उलमा कहते हैं यहाँ एक बेहतरीन जो है वो तरतीब है इमाम साहब की, वो इस लिहाज से कि पहला जो आपने जो कुछ सुना वो दावत का मैदान था। किस तरह? यानी आप सल्लम जब खुतूत लिखते, दावत का मैदान था, बादशाहों को खुतूत लिखते तो स्टैंप की ज़रूरत होती थी, आप सल्लम मोहर लगाते थे और उसके बाद तलवार का जिक्र किया। इसका मतलब ये है कि जो दावत का जो मैदान है, जो इल्म का जो मैदान है, वो भी जिहाद है और ये भी जिहाद है तलवार वाला। लेकिन इल्म का जो जिहाद है वो जिहाद अकबर है। वो क्या है? इल्म का मैदान, इल्म का जिहाद क्या है? जिहाद अकबर। क्योंकि इससे ये होता है कि एक तलवार से काफिर जो है वो मरता है। ये बात बड़ी मतलब जबरदस्त है, आप इसको समझें कि तलवार से क्या कौन मरता है? काफिर। और इल्म से कुफ्र मरता है, इल्म से कुफ्र खत्म होता है, गर्दन के उतार देने से कुफ्र खत्म। भी बाप मरा तो बेटा, बेटा मरा तो नीचे नस्ल, आने वाली नस्ल, फिर वो तहजीब, खानदान, इलाका सारा चलता रहेगा। लेकिन अगर तबलीग और वाज़ो नसीहत और इल्म और दलील की लिहाज से अगर आप किसी को समझा पाएंगे तो वो पूरी की पूरी नस्ल बदल जाएगी। तो इल्म से जो है कुफ्र मिटता है, गुमराही खत्म होती है, और तलवार से काफिर। तो इल्म, मुहद्दिसीन और उलमा कहते हैं इसी वजह से इल्म की फजीलत जिहाद तलवार वाले जिहाद से अफजल है। तलवार वाले जिहाद से जब इल्म, तलवार भी उस वक्त निकलती है जब उसके पीछे इल्म की ताकत हो। ऐसा नहीं है कि बगैर इल्म के वो बंदा जो हथियार उठा ले तो मैं इधर चला हूं, मैं उधर, ऐसा नहीं। जब तक उसके पास पूरा इल्म हथियार उठाने का नहीं होगा तो उसके लिए भी जायज नहीं है। तो इल्म, उलमा कहते हैं इल्म, इसी वजह से इमाम साहब ने तलवार से पहले किस चीज का जिक्र किया? दावत का, इल्म का, मोहर का और आप सल्लम की अंगूठी का, कि जिहाद अकबर जो है वो इल्म है, उसके बाद तलवार है। दूसरी बात यह है कि जिहाद जो तलवार वाला है वो जब फर्ज हो जाता है, फर्ज ऐन भी होता है, फर्ज किफाया भी होता है, ठीक है, तो इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं। तो एक मुसलमान के लिए बात उसके लिए फर्ज है और दूसरे मुसलमान के लिए फर्ज किफाया होता है। मसलन एक मुसलमान जो है, जिस तरह नमाज जनाजा है, एक मौली साहब है नमाज जनाजा उसको आता है, पढ़ना भी पढ़ाना भी सारा कुछ आता है, दूसरे को नहीं आता। अगर उसको कहेंगे कि नमाज जनाजा पढ़ाओ, उसके ऊपर फर्ज है पढ़ाए, क्योंकि उसके अलावा कुछ जानता। दूसरे मुसलमानों के लिए वही जनाजा पढ़ना फर्ज किफाया है, ठीक है। तो इसी तरह जिहाद है कि जब मिसाल के तौर पर रमजान मुबारक है, रमजान मुबारक में आप नवाफिल पढ़ते हैं, तरावी पढ़ते हैं, वो मुस्तहब है, कोई पढ़े या ना पढ़े। लेकिन जब नमाज का टाइम होगा इशा का तो सबको आना है फर्जी नमाज के लिए। जब वक्त हो जाएगा फर्ज का, फर्जी नमाज का, उस वक्त सबको आना है, उसके फिर फर्ज किफाया वाली बात ही नहीं रहती है। तो जब जिहाद तलवार वाला जिहाद जो है वो फर्ज ऐन हो जाए तो फिर पूरी उम्मत के ऊपर लाजिम हो जाता है कि वो तलवार वाला क्या करें, जिहाद करें, उसके बाद फर्ज किफाया और इल्म वाली बात नहीं रहती। जिस तरह आप सल्लम बुलाते थे जंगों की तरफ, और सहाबा किराम ये थोड़ा कहते थे कि मैं एक आलिम हूँ और आलिम तो इल्म वाला जिहाद जिहाद अकबर है, लिहाजा मैं यहाँ बैठा हूँ फतवा दे रहा हूँ, आप जाएं, ऐसा नहीं होता था। होता था नहीं, बल्कि मुसलमान रोते थे कि काश हमारे पास भी कुछ होता, सम्मान होता, तो हम भी क्या करते जाते। तो ये एक मुतलक अनुवाद है कि इल्म जो है वो तलवार वाले जिहाद से अफजल है। लेकिन जब जरूरत है तो फिर हर काम अपनी जरूरत के वक्त, अपने वक्त में, अपने फर्ज ऐन होने की वजह से फिर पूरी उम्मत उसको जाना पड़ेगा, ठीक है। जब यानी सुबह की नमाज का वक्त हो गया तो सबको जाना है, जब जोर की नमाज का वक्त हो गया तो सबको जाना है, जब तलवार वाला जिहाद सफर हो गया तो फर्ज, तो फिर सबको जाना, उसमें फर्ज किफाया वाली बात मसला नहीं रहता। एक तो ये बात, दूसरी
कि आप जिस तरह ये बाब बंद है सिफत सैफ रसूलुल्लाह, यानी जब लफज मुफरद हो, अकेला हो, वाहिद हो, जमा तस्मिया ना हो और वो मुजाफ हो, उसकी किसी की तरफ निस्बत हो, तो वो अमूम का फायदा देता है, अमूम का यानी आम है। इसका मतलब आप सल्लम की एक तलवार नहीं थी, यानी आप सल्लम की तलवारों के मुतालिक क्या बयान हुआ, ठीक है, आप सल्लम की तलवारों के मुतालिक, एक तलवार नहीं थी, ज्यादा थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 तलवारें इस्तेमाल की, कितनी, और हर एक तलवार का अपना नाम है, और 2 तलवारें जो हैं वो ऐसी थीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उकाशा बिन महसन रजी अल्लाह तआला अन्हो को एक शाख पकड़ाई, क्या लकड़ी दी, लकड़ी का फट्टा दिया। हजरत उकाशा आए और उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मेरे पास तलवार तो है वो टूट गई है, लिहाजा मुझे आप तलवार दे, मैदान के अंदर मौजूद थे, लड़ाई हो रही है, तलवार हाथ में नहीं, कैसे लड़े। आपने एक लकड़ी उठाई और पकड़ा दी, क्या थी, अब लकड़ी तलवार तो नहीं थी। सहाबी रसूल ने यह नहीं कहा अल्लाह के रसूल मैं तलवार मांग रहा हूं, आप मुझे लकड़ी दे रहे, मैं इससे किस तरह लड़ूंगा, मैदान में चले गए। जब उन्होंने लहराई तो वो लकड़ी जो है तलवार बन गई, लकड़ी एक लकड़ी का फट्टा वो तलवार बन गया, अधीन बन गया। अब यहां सहाबी रसूल ने अल्लाह के रसूल से ये नहीं पूछा अल्लाह के रसूल आप मुझे लकड़ी दे रहे हैं, मैं जंग करने के लिए जा रहा हूं, आगे मेरे साथ भी तो कुछ, ये मोहब्बत है सहाबा की। और हम मुसलमान तो मतलब एक लाइन पे खड़े हैं ना, मौल साहब बताओ ये फर्ज है, फर्ज है तो फिर करूंगा, नहीं तो छोड़ देते खालस, ये काम हराम है, अगर आप कहते हैं मकरूह है, मकरूह तंजी है, फिर करते रहेंगे खल्ली वल्ली, हैं हराम है तो फिर सोचेंगे, वो भी छोड़ने का मसला तो फिर दूर होता है, फिर भी सोचेंगे भी छोड़ना है कि नहीं। तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ऐसा नहीं करते थे, अल्लाह के रसूल का हुक्म दिया, लकड़ी दी, चले गए मैदान में, उसको लहराया, वो तलवार बन गई। और इसी तरह एक और सहाबी रसूल को आप सल्लम ने एक तलवार दी, अर्जुन अब्दुल्लाह बिन जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, वो तशरीफ लाए, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मेरे पास जो है तलवार नहीं है, वो टूट गई है, आप मुझे तलवार दें, आप सल्लम ने उसको लकड़ी का फट्टा दिया, लकड़ी का फट्टा दिया, वो मैदान में गए, वो भी क्या बन गई, वो तलवार बन गई, एक शाख थी लकड़ी। और एक को औम कहते हैं, औम उस तलवार का नाम बना जो हजरत उकाशा को सल्लम ने दी थी, उसका नाम है औम। और जो अब्दुल्लाह बिन जहश रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को लकड़ी दी थी, वो भी तलवार बन गई थी, उसको कहते हैं अर्जुन। अर्जुन असल में एक लकड़ी की टहनी को, दरख्त की टहनी को अर्जुन कहते हैं, और कुरान मजीद के अंदर आया है कि कादा अर्जुन अल कदीम, इस किस्म के लफ्ज़ कुरान मजीद के अंदर मौजूद है कि खजूर की जो क्या कहते हैं गोशा होता है ना, खजूर का गोशा जहाँ पर तमर खजूर लगती है, वो जब खुश्क हो जाए तो फिर वो कैसा हो जाता है, टेढ़ा ऐसे, ठीक है। तो अर्जुन लकड़ी को कहते हैं, तो आप सल्लम ने वो दी हजरत अब्दुल्लाह बिन जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, वो लकड़ी क्या बन गई, वो तलवार बन गई। एक को औन कहते हैं, औन मतलब मदद, तो वो अल्लाह ताला की मदद थी, लकड़ी दी और तलवार बन गई, और अर्जुन उस लकड़ी को कहते हैं। ये 2 तलवारें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुजज़ात हैं कि आप सल्लम ने सहाबा को वो लकड़ी दी और वो क्या बनी, और वो तलवार जो है वो सहाबा के पास मौजूद रही। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 9 तलवारें इस्तेमाल की हैं, कितनी, 9 तलवारें, इन 2 के अलावा, ये तो सहाबा को लकड़ी दी ना, सहाबा के लिए एक तलवार का नाम था अल माथूर, ये वो तलवार है जो आप सल्लम को अपनी विरासत में मिली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम की ये तलवार थी, जब वो फौत हुए तो आप सल्लम को विरासत में ये तलवार थी, और उस तलवार के ऊपर लिखा हुआ था अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब। तो
वो अल माथूर जो है आप सल्लम को ये अपने वालिद मोहतरम की तरफ से मिली और ये तलवार कहते हैं कि अक्सर जितने भी ये नौ तलवारें हैं ना इनमें से अक्सर तलवारें आज तुर्की के अंदर मौजूद हैं या उस वक़्त मौजूद थी या आज मेरे ख्याल में म्यूजियम के अंदर वो तलवारें मौजूद हैं। और एक तलवार जो है वो दूसरे इलाके के अंदर मौजूद है, बाकी अक्सर तलवारें काहिरा के अंदर एक तलवार मौजूद है, मस्जिद है वो हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाहु तआला उनके अंदर वो मौजूद है, बाकी तलवारें तुर्की में। एक तलवार का नाम है अल हतफ। अल हतफ जो है ये वो तलवार है जो बनू कैनका के साथ यहूदियों के साथ आप सल्लम ने मार्का किया, मदीना के अंदर जो कबीला बनू कैनका थे तीन कबाइल थे, बनू कैनका, नज़ीर और कुरैदा, बनू कुरैदा, बनू कैनका और बनू नज़ीर तीन यहूदियों के कबीले थे। आप सल्लम ने जब बनू कैनका से लड़ाई की तो वहाँ से माल गनीमत जो मिला अल हतफ तलवार जो आप सल्लम को मिली वो वहाँ से आप सल्लम को तलवार वहाँ से मिली और इस तलवार को कहते हैं उलमा मुअर्रिखीन इस तलवार को हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बनाया था। अल हतफ किसने बनाया था? दाऊद अलैहिस्सलाम लोहे का काम करते थे और उन्होंने वो तलवार बनाई और चलते चलते यहूदियों के पास थी, यहूदियों से जब जंग हुई गनीमत के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंची और ये तलवार भी तुर्की के अंदर मौजूद है। उसके बाद जुल्फकार एक तलवार है, क्या नाम है? जुल्फकार का मतलब दो धारी तलवार, क्या दो धारी, ऐसे दो रुख होते हैं ऐसे, फिर उसके पीछे जो है वो एक तलवार ऐसे ही आगे मुंह उसके कितने होते हैं दो। और ये जुल्फकार तलवार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कसरत से इस्तेमाल की और इसके बाद अपने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी आप सल्लम ने ये तलवार दी और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ग़ज़वा उहद के अंदर इसको इस्तेमाल किया और ये तलवार हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास रही। ये तलवार भी तुर्की के म्यूजियम के अंदर मौजूद है। इसी तरह एक और तलवार है अल रसूब। अल रसूब तलवार ये भी तुर्की में है। अल मिखज़म या अल मिखदम ये एक तलवार का नाम है, ये भी वहां मौजूद है। एक तलवार है अल कसीब, अल कदीब या अल कदीब ज़ुआब के साथ, ठीक है, अल कदीब एक तलवार का नाम है। इस पर आप सल्लम की ये जो तलवार थी बड़ी छोटी थी, सफर में जाते इसको जंग में इस्तेमाल आप सल्लम ने नहीं किया। अब देखिए मुअर्रिखीन या सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन आप सल्लम से जो मुतलका चीज़ें हैं कितनी डिटेल के साथ उनको यानी लिखा परखा जाना आगे बताया कि आप सल्लम की तलवार कैसी थी, उसका जो दस्ता था वो चांदी का था, आप सल्लम ऐसे पकड़ते थे और फिर लंबाई उसकी ऊंचाई उसकी यानी चौड़ाई हर एक चीज़ डिटेल मौजूद है। तो अल कसीब जो थी उस पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखा हुआ था। तलवार के ऊपर क्या लिखा हुआ था? तलवार के ऊपर लिखा हुआ और आप सल्लम ने ये तलवार जंग किसी जंग में इस्तेमाल नहीं की बल्कि सफर में जाते तो उसको अपने साथ जो है वो रखते थे और ये तलवार भी मौजूद है तुर्की के अंदर। और इसी तरह एक तलवार अल अदब है। अब साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तलवार दी थी और ये कहरा की मस्जिद के अंदर मौजूद है। फिर आप सल्लम ने ये तलवार उहद के मैदान में हजरत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दी थी और हजरत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में उहद के मैदान के अंदर वो उनकी जो बहादुरी थी बड़ी मशहूर थी। कैसे? वो अपने सर के ऊपर सुर्ख पट्टी बांधते थे। क्या बांधते थे? कौन? हजरत अबू दुजाना। कौन? हजरत अबू दुजाना अपने पेशानी पे सुर्ख पट्टी बांधते थे और मुशरिकीन और मुसलमानों के अंदर ये बात मशहूर थी जब वो सुर्ख पट्टी बांध लेते तो वो समझते आज या तो अबू दुजाना रहेगा या फिर दुश्मन रहेगा, मतलब इतनी उनके अंदर बहादुरी थी। और फिर जब वो मैदान में चलते तो अकड़ अकड़ कर चलते थे,
क्या करते और आप सल्लम ने क्या फरमाया जमीन के ऊपर मुसलमान को अकड़ा कर कर तकब्बुराना चाल नहीं चलने चाहिए। लेकिन आप सल्लम ने जब अबू दुजाना को देखा आपने इरशाद फरमाया मैदान के अंदर जब दुश्मन सामने हो तो उस वक्त ये चाल अल्लाह को बड़ी पसंद है। क्यों? इस वजह से कि दुश्मन के सामने अपनी कमजोरी को जाहिर करना कमजोरी है। दुश्मन के सामने अपनी कमजोरी जाहिर करना कमजोरी है। दुश्मन को नहीं बताना चाहिए, दुश्मन के सामने बंदे को डट जाना चाहिए ताकि वो खौफ ज़दा हो। और अकड़ अकड़ कर चलना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह को ये चाल मैदान जंग में बड़ी पसंद है। और हज़रत अबू दुजाना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ऐसे ही थे। और फिर उनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल अदब तलवार दी जो साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आप सल्लम को दी थी। और फिर उन्होंने अब हज़रत अबू दुजाना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो तलवार इस्तेमाल की। एक तलवार का नाम है अल कुलई। अल कुलई बाद मुअर्रिखीन और उलमा कहते हैं कि ये धात से या चांदी से इस तरह की मतलब वो बनी हुई थी। और आप सल्लम ने ये तलवार जो है उस पर बड़ी मुनक्कश तलवार भी थी। और ये तलवार भी बनू कैनका से आप सल्लम को मिली थी बतौर गनीमत के। और हजरत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तलवार है। और इस तलवार को सैफुल अंबिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यानी तमाम अंबिया की तलवार। क्यों? इस वजह से ये भी तलवार बनु कैनका यहूदियों का जो कबीला था वहां से आप सल्लम को बतौर गनीमत के मिली थी। और इस तलवार के ऊपर मुर्रखीन कहते हैं कि वो तकरीबन तमाम अंबिया के वो नाम लिखे हुए थे। दाऊद अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, यास अलैहिस्सलाम और आप सल्लम का भी नाम। तो ये इस तलवार पे अंबिया का नाम भी था। और ये इसको सैफुल अंबिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? और बाद मुअर्रिखीन और उलमा ये भी कहते हैं कि ये वही तलवार है जो आज तुर्की के अंदर मौजूद है उस तुर्की के म्यूजियम में। और कहते हैं कि यही तलवार इसी तलवार के साथ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और दज्जाल को लेकर वल्लाह। लेकिन ये है कि ये तलवार आप सल्लम के पास मौजूद थी। और अलबत्तार इसके ऊपर जो है अंबिया के जो थे वो नाम लिखे हुए थे। और बनू कैनका से ये तलवार जो है आप सल्लम को मिली थी। तो ये नौ तलवारें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेमाल फरमाई। और दो तलवारें ऐसी हैं जो आप सल्लम ने सहाबा को दी लकड़ी और वो क्या बन गई वो तलवार। अब एक पैगंबर और रसूल खातमुन्नबीयीन तमाम अंबिया के सरदार जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारी की हालत में थे और आखिरी रात थी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इरशाद फरमाती है उस रात हमारे घर में दिया जलाने के लिए तेल नहीं थी और वो तेल हमने उधार लिया दिया जलाने के लिए। लेकिन उस पैगंबर और रसूल के घर नौ तलवारें मौजूद थी। नौ तलवारें मौजूद थी, तेल नहीं था, तलवारें भी। क्यों? क्योंकि इंसान को जीने के लिए दुनिया के अंदर हर किस्म की कुव्वत और ताकत को तैयार रखना चाहिए। क्योंकि यहाँ दुनिया में दोस्त भी हैं और भी हैं। लिहाजा दुनिया के अंदर खाने पीने के अलावा अगर खाने पीने की चीजें नहीं है गुजारा हो सकता है। लेकिन इंसान अगर दुश्मन के हाथ चढ़ जाए बस फिर तो गई ना हर सारी चीजें खत्म। आज़ादी सलब और गुलामी की जिंदगी और तरह तरह के जिंदगी के मसाइल इंसान की जिंदगी में पैदा होते हैं। इस वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को सबक दिया कि वो फत्तकुल्लाह मस्ततातुम जितनी मुसलमान की ताकत और कुव्वत है अपने आप को तैयार रखे। क्या करे?
दुश्मन कुछ भी कर सकता है किसी वक्त भी। तो लिहाजा मुसलमान को इल्मी ताकत भी अपने अंदर वो पैदा करनी चाहिए और जिस्मानी ताकत जो है वो भी तैयार रखनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ है नहीं घर के अंदर, लेकिन दुश्मन के लिए सारा सामान मौजूद है, दुश्मन से मुकाबला करने के लिए सारा सामान मौजूद है। तो मुसलमान को हर वक्त अपनी तैयारी रखनी चाहिए। हम आज के इंसान हम समझते हैं कि मादियत के अंदर माल और दौलत और खाना और पीना और इस किस्म की अयाशियों के अंदर अगर हमारे पास कुछ ना हुआ तो हम समझते हैं हमारी जिंदगी बेकार है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ऐसा नहीं फरमाते, आप सल्लम का उसवा हसना तो कुछ और है, आप सल्लम की तर्ज जिंदगी तो कुछ और है, जिस तरह आगे उसकी तफसील आएगी मैं अभी आपको बताता हूँ। ये तो था आप सल्लम के तलवारों के मुतालिक, और आगे जो है आप सल्लम की जिरह के बारे में जो है वो तफसील आ रही है। हजरत जुबैर बिन अफ़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, कान अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम उहदिन दिरआन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उहद के मैदान में दो जिरहें थी। आप सल्लम ने कितनी जिरहें पहनी हुई थी? दो। अब यहां एक बात समझे, अल्लाह के आखिरी पैगंबर और रसूल खातमुन नबीयीन तमाम अंबिया के सरदार, अल्लाह के बाद उनका मकाम और मर्तबा और शान, और दुआ करें तो कुछ क्या कुछ नहीं हो सकता, ऐसा है कि नहीं? दुआ करें क्या कुछ नहीं हो सकता, लेकिन उन्होंने कितनी जिरहें पहनी हुई हैं, मतलब अल्लाह के रसूल ने दुनिया के अंदर असबाब इख्तियार किए, उसके बगैर कोई चारा नहीं है। दुनिया के अंदर अगर मुसलमान असबाब इख्तियार नहीं करता, कहता है अल्लाह मैं घर के अंदर बैठा हुआ हूँ, रिस्क ऐसे दरवाजे से आ जाए, छप्पर से आ जाए, इधर से उधर से कहाँ से आएगा सकून इत्मीनान जिंदगी के अंदर जो है वो सारे का सारा आ जाए, लेकिन मेरी अमली जिंदगी उसके खिलाफ है। असबाब इख्तियार अगर मैं नहीं करता, लेकिन रिजल्ट और नतीजा क्या चाहता हूँ कि अच्छा, ऐसा तो नहीं हो सकता। हो सकता है? नामुमकिन है। इंसान अपने आप को धोखा देता है जब तक वो असबाब इख्तियार नहीं करेगा। यानी अगर अमन चाहता है वो असबाब इख्तियार करे, अमन के किस तरह वसायल और ज़राए इस्तेमाल करे, इस्लाम ईमान और नेकी और ये चीजें सीखना चाहता है तो असबाब वसायल ज़राए इख्तियार क्या करेगा? करेगा तो होगा ना, अगर ना करे तब अल्लाह ताला ऐसे थोड़ी देते, नहीं देता ऐसे। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, जब तक इंसान नहीं बदलता अल्लाह ताला नहीं तब्दील करता उसको, जब तक इंसान मांगेगा नहीं अल्लाह ताला नहीं देंगे। इंसान मांगे अल्लाह मुझे ईमान दे, अल्लाह ताला देता है, अल्लाह मुझे मेरी जिंदगी तब्दील कर दे, मुझे इस्लाम के रास्ते पे चला दे, अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते आसान फरमा देते। लेकिन अगर मुसलमान मांगे भी ना, दिलचस्पी भी नहीं, रगबत भी नहीं, तमन्ना और आरजू भी नहीं, सोच भी नहीं, तो कैसे इस्लाम समझ आएगा, कैसे हम नमाज पढ़ेंगे सुकून आएगा, कैसे आएगा? मुमकिन नहीं। जब दिल और दिमाग हमारा साथ नहीं है नमाज के, नमाज पढ़ते हुए हमारा दिल दिमाग नमाज के साथ नहीं है तो सुकून आएगा कहाँ से? लोग सवाल करते हैं मौलवी साहब हम नमाज पढ़ते हैं, कुरान में लिखा है नमाज भी है यही बुराई से रोकती है, मुझे तो सात दो साल हो गए पढ़ते पढ़ते, मैं तो कभी नहीं रुका गुनाह से। भी रुकना ही कैसे है जब आपका दिल और दिमाग आपकी नेकी और आपकी अच्छाई के साथ है ही नहीं? आप खुद अंदाजा कर लें, मसलन मैं नमाज की तरफ जाता हूँ, क्या इरादतन जाता हूँ? मैं उसको दुनिया आखिरत की कामयाबी समझता हूँ, मैं उसको अपना फखर समझता हूँ, इस वजह से जाता हूँ? नहीं। किसी का कोई इरादा है, किसी का कुछ है, किसी का आए गए जाए, कोई पता नहीं कि क्या करके आ गए हैं, क्या कुछ नहीं किया, कुछ पता नहीं चल रहा। जब इंसान की सोच नेकी के साथ वाबस्ता ही नहीं है तो फिर कैसे उसका रिजल्ट उसकी सोच के मुताबिक कैसे आएगा? असबाब हम इख्तियार करेंगे ही नहीं, जब हम उठते ही नहीं तब्दील करने के लिए अपनी सोच को, घर को, हालात को, जिंदगी को, मईशत को, मुआशरत को जब तब्दील करने के लिए हम चलते ही नहीं उस रास्ते पे, तो वो तब्दीली अमन सुकून चैन घरों में वो कैसे है? मसलन एक बंदा जो है अगर अपने कारोबार के लिए ना जाए, अपनी नौकरी के लिए ना जाए, तो उसको क्या मतलब वो सारी तनख्वाह मिल जाती है? नहीं मिलती। जब तक जाएगा नहीं, काम करेगा नहीं, रिजल्ट नहीं। और यही इस्लाम और दीन है, यही नेकी और अच्छाई है,
उसके असबाब वसायल जराए हम अगर इस्तेमाल नहीं करेंगे, उस रास्ते पे नहीं जाएंगे, तो जिंदगी में अमन आ ही नहीं सकता। एक मुसलमान को ईमान की जो लज्जत है, नमाज के पढ़ने में जो लज्जत है, जो चाशनी है, वो कभी महसूस हो ही नहीं सकती जब तक मेरा दिल और दिमाग नमाज के साथ नहीं है। ऐसा नहीं होता तो फिर मुझे कुछ महसूस नहीं होता कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, तहज्जुद पढ़ रहा हूँ, कुरान पढ़ रहा हूँ, कुछ भी पता नहीं चलता। बस इतना दिमाग में जरूर रहता है, हाँ मैं ये अच्छा काम कर रहा हूँ, ठीक है नेकी मिल जाएगी, कुरान पढ़ रहा हूँ नेकी मिल जाएगी, ये कर रहा हूँ नेकी, वो तो मिलेगी, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन दिल और दिमाग भी मेरा कुरान के साथ है कि नहीं? मैं जो आयात तिलावत करता हूँ क्या मैं पता करता हूँ इसमें क्या लिखा, मैंने पढ़ा क्या है? कुछ भी नहीं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो जीरे पहनी, असबाब दुनिया के अंदर इख्तियार किए, उसके बाद आप सल्लम इरशाद फरमाया करते थे कि अल्लाह अब तू क्या कर, हमारी मदद और नुसरत फरमा। जब सारे यानी दुनियावी जो मेहनत और मुशक्कत है और अपनी इंसान की हद्दुल इम्कान जो तैयारी है, यानी साबक भी लेकर आ गए और सारी मेहनत और मुशक्कत और तैयारी और तलवारें और घोड़े और ऊंट और बच्चे और औरतें और सारे, जब मैदान सज गया और तलवारें और सारे मैदान में और सफ़ें बंध गईं, अब अल्लाह के रसूल ने दुआ की, अल्लाह अब हमें क्या चाहिए? तेरी मदद चाहिए। लेकिन हम इन सारी मेहनतों को नहीं करते, मस्जिद में हमने जाना, नमाज हमने नहीं पढ़नी, अच्छे काम हमने करने, अच्छी सोच हमने नहीं रखनी, कुरान को समझना हमने नहीं, और जो इस्लाम बताता है वो असबाब वो वसायल और ज़राए इख्तियार हम नहीं करते। लेकिन हम कहते हैं अल्लाह दुनिया पलट जाए, हम मुसलमान है ना, काफिर तरक्की कर रहा है, उसको तरक्की क्यों मिली, हमें मिलनी चाहिए, क्यों मिलनी चाहिए? मैं मुसलमान, तूने क्या किया है? तूने मेहनत की है, तूने भी कुछ किया है तो तुझे मिले, जो करता है मिलता है ना, जो बंदा सोया हुआ है उसको क्या मिलेगा? मिलेगा उसको, हमारा दिल भी सोया, दिमाग भी सोया, जिंदगी में वो इस्लाम और इसका भी पता भी नहीं। और एक बात है कि हम सारी जान ही छुड़वा लेते हैं, भी फलां मौलवी ये कहता है, वो ये कहता है, हमें समझ भी नहीं आती, खाली मौलवी को छोड़ो, क्या मतलब मौलवी को छोड़ो, इस्लाम को समझने की जरूरत नहीं, जिस तरह चल रहा है उसको, तो कैसे रिजल्ट और नतायज अमन घरों में, जिंदगियों में, और इंसान का अपने अंदर का कलह, गम और तकलीफ वो कैसे खत्म होगी? नहीं होगी। कुरान मजीद ऐसे नहीं कहता अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, क्या मतलब उसका, क्या मतलब उसका? मतलब ये है कि आप मतलब सुभान अल्लाह और ऐसे मतलब आँख और कान और दिल और दिमाग बंद करके आप तस्बीह करते रहें, सुकून आएगा दिल में? ऐसा नहीं है। जब तक ये दोनों ताले खुलते नहीं दिल और दिमाग के, उसको पता नहीं चलता कि मैं क्या कर रहा हूँ, जब तक ये नहीं होता, कोई भी इंसान मुसलमान महसूस ही नहीं कर सकता कि मैं सुभान अल्लाह पढ़ रहा हूँ तो ये है क्या चीज। अल्लाह ताला ने ऐसे नहीं फरमाया अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, क्यों होता है अल्लाह के ज़िक्र से सुकून दिल को? आप सल्लम के पास घर के अंदर आखिरी अय्याम में, यानी मक्का भी फतह हो चुका और फतुहात का एक बड़ा लंबा सिलसिला हुआ और सारे यानी मालो मता और कैसर और किसरा के मतलब सारी फतुहात भी वो शुरू हो चुकी थी, और आप सल्लम मुर्गी के अंडे के बराबर साहबा को सोना देते, जब हज़रत सलमान फारसी को बताया कि जाओ अपने मुकातबात के पैसे दे दो, अपने आप को आज़ाद करा लो, इतनी मालो मता होने के बावजूद घर में कुछ नहीं लेकिन दिल के अंदर सुकून है और पैगंबर और रसूल है, घर में तेल दिया जलाने के लिए नहीं है, सुकून तो यहाँ होता है ना, जब दिल और दिमाग को पता हो। जब पता ना हो तो पहाड़ पूरे के पूरे सोने बन जाए, बंदा समझता है ये बेकार चीज है। इस्लाम दीन सजदा नमाज रोजा हज ज़कात ये मौलवियों की रूटीन वर्क है, बस थोड़ा कर लो और क्योंकि मरना भी है उसका हिसाब देना तो ठीक है चलता है थोड़ा, ऐसा नहीं है। ये जिंदगी है पूरी, एक पूरी एक सोच का नाम है। ऐसा थोड़ा है कि बंदा मतलब जिस तरह हम ओवर टाइम करते हैं ना, आधा घंटा घंटा भी ठीक है क्योंकि यहाँ भी लगे रहो क्योंकि मरना है ना, इस वजह से वहाँ हिसाब किताब होगा, लिहाजा थोड़ा बहुत बंदा, थोड़ा बहुत नहीं, जिंदगी है ही यही, जीना और मरना है ही यही, इसके अलावा जो जिंदगी है वो तकलीफ देह है, वो परेशानी है, वो मुसीबत है, वो तकलीफ है, वो मुआशरे में, खानदान में,
और उम्मत में एक इंसान के दिल और दिमाग में मुसीबतें तकलीफें पर कभी सुकून और चैन दिल में नहीं आ सकती। अल्लाह की फिक्र भाई तो लेकिन जब दिल और दिमाग इस्लाम को समझने लगे, कुरान को समझने लगे, दुनिया की कोई नेमत उसके पास मौजूद ना हो फिर भी उसका दिल और दिमाग पुरसकून है, इत्मीनान है। अदर इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाया करते थे कि मुझे दुश्मनों ने अगर पकड़ लिया, मुझे ज़िबा कर दिया, तो मैं शहीद हूँ, जन्नत में जाऊँगा। अगर उन्होंने जलावतन कर दिया मुझे, अपने इलाके से मुझे कहाँ भेज दिया, किसी और इलाके के अंदर, तो मैं वहां जाकर अल्लाह का उनको कलाम सुनाऊंगा और इस्लाम की तरफ उनको तरगीब दूंगा और दावत दूंगा, और मैं मतलब वहां भी चुप नहीं बैठूंगा। और अगर इन्होंने मुझे कैद कर दिया अकेला, तो फिर इससे और बेहतरीन जगह और वक्त नहीं होगा, मैं अल्लाह तआला का जिक्र करूंगा। यानी उनका कहने का मतलब, दुश्मन मेरा कुछ भी कर ले, मेरा कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता किसी हालत में। शहीद कर दे, मार दे, निकाल दे, कैद कर, कुछ भी नहीं कर सकते। क्यों? ये इत्मीनान और सुकून है जिंदगी का। उस मुसलमान को पता है कि मैं अगर वहां चला जाऊं तो क्यों, वहां चला जाऊं तो क्यों, अगर मैं कत्ल कर दिया जाऊं तो परेशान। हमारे यहां मसला यह, हम इंसानों में चूंकि हमारे दिलों को और दिमागों को पता नहीं कि हमने क्या पढ़ा हुआ है, कलमा पढ़ा है या कोई और चीज पढ़ी है, इसका असर इंसान की पूरी जिंदगी पे होता है या नहीं होता, हमें जब पता नहीं होता तो दो रियाल भी हमसे अगर निकल जाए तो हम तो बुखार हो जाता है, तकलीफ महसूस होती है। लेकिन वहां ऐसी चीज नहीं होती, दुनिया चली जाए कोई तकलीफ महसूस नहीं होती, लेकिन इस्लाम और दीन और दिल और दिमाग से जिंदगियों से अगर जाए तो फिर इंसान को बड़ी तकलीफ, मुसलमान को बड़ी तकलीफ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के यहां ऐसा था, मुसलमान को अपनी जिंदगी को समझना चाहिए, अगर मैं मुसलमान हूं तो क्यों। जब तक ये सोच पैदा नहीं होती मुसलमान की, नेकी करते हुए अगर खुशी महसूस नहीं होती, गुनाह करते हुए अगर तकलीफ महसूस नहीं होती, मुसलमान ईमान की चाशनी को महसूस नहीं करता। और ये उस वक्त होगा जब उसका दिल और दिमाग खुला हुआ हो इस्लाम के रास्ते की तरफ। अच्छा, आगे हदीस देखें, हजरत ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, दो ज़िरहें आसलम ने वो पहनी हुई थी, फनहदा इला सखरति फलम यस्तते, आसलम एक पहाड़ की चोटी थी उस पर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि ग़ज़वा उहुद में मुशरिकीन मक्का ने यह कहा था कि आप सल्लम शहीद कर दिए गए हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह लियादुल्लाह, क्योंकि हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु आसलम के शक्ल के मुशाबे थे, हम शक्ल थे आप सल्लम के। तो उनको जब शहीद किया गया तो उन्होंने ऐलान कर दिया हमने आप सल्लम को शहीद कर दिया। तो आप सल्लम ने कोशिश की कि मैं पहाड़ी पे, छोटे पहाड़ी पे चढ़ता ताकि मुसलमान मुझे देख लें कि मैं यहाँ मौजूद हूँ, और मुसलमान दोबारा आकर लड़ने की कोशिश करें। तो आप सल्लम चढ़ नहीं सके क्योंकि दो जिन्हें थी, लोहा होता है ना हदीद, दो जिन्हें थी, या फिर ऐसा है कि वो पहाड़ी ऊंची थी। तो मुहद्दिसीन कहते हैं आप सल्लम चढ़ नहीं सके। हजरत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को आप सल्लम ने नीचे बिठाया और उन पर पांव रख के ऊपर चढ़े। तो हजरत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये वो सहाबी रसूल हैं जो ग़ज़वा उहुद में 80 जख्म खाए इन्होंने, कितना, और उस वक़्त के जब आप सल्लम के पास मुसलमान बिखर चुके थे ग़ज़वा उहुद के अंदर, वो आपको पता है जबले रुमात पे वो 50 सहाबा मौजूद थे, वो हट गए और सारा खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पीछे से हमला किया, मुसलमानों को जुज़वी शिकस्त हुई। हाथ से वो तीर रोकते थे, कैसे, तीर लगता है तो फिर प्लास्टिक के नहीं थे, हदीद के थे। आप सल्लम के सामने हजरत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का सीना था, आप सल्लम पीछे थे और कहते थे हजरत तलहा, ऐ अल्लाह के रसूल आप सर ना उठाइए, मेरा सीना आपके लिए हाजिर है। तो सीने पे और तीर जो आता उसको हाथ से उसको रोकते थे, और हाथ जो है वो शल हो गया, शल हो गया मतलब उसमें अब काम करने की सकत और ताकत नहीं रही थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाया करते थे, आज का उहद का जो दिन है वो तलहा ने ले लिया, सारी खैर और बरकत जो उहद की थी वो तलहा की किस्मत में आई, क्योंकि वो अकेले दुश्मनों के तीर क्या कर रहे थे, वो खा रहे थे और तीर भी चला रहे थे,
और एक हाथ से रोक भी रहे थे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो सबसे बेहतरीन शहीद है, आपने इरशाद फरमाया वो तलहा है, लेकिन ये ऐसा शहीद है जो जिंदा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा पहले दे दी, वो चल रहे थे जंग के मैदान में, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये सबसे बेहतरीन शहीद है। क्यों? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत कर रहे थे। आज हम मुसलमानों, हम अपने अंदर भी देखें कि हमारे अंदर वो वाली, चलो और कुछ नहीं क्योंकि मैं मौलवी नहीं हूं ना, हम पब्लिक यही सोचते हैं मैं मौलवी नहीं, मैं फला नहीं, मैं, लेकिन ये तो हम उम्मत ही तो है ना, हर मुसलमान उम्मत ही है कि नहीं? मजदूर है, पढ़ा लिखा है, बड़ा है, छोटा है, अमीर है, गरीब है, औरत है, बच्चा है, सारे उम्मत है कि नहीं? हमारे सीनों के अंदर भी क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ऐसे जज्बात कभी पैदा हुए, चलो जज्बात नहीं, सोच भी पैदा हुई कि हम ये काम, काश हम ये काम करते, या आइंदा मुस्तकबिल में करेंगे, या फिर अपनी नस्लों को बताएंगे कि हम एक पैगंबर और रसूल की उम्मत हैं, या फिर इलाके वाले महल्ले किसी को बता, हमारे अंदर सोच ही पैदा नहीं होती। क्यों? इस वजह से कि हमने तो तकसीम किया हुआ ना, ये मौली साहब का काम है, ये मेरा काम है। अब मुझे ये बताएं कि जब हम तकसीम कर लेते हैं ऐसी, और बचपन से ही हमें पढ़ाया लिखाया समझाया जाता है ये मौली साहब है, ये स्कूल है, ये काला यूनिवर्सिटी, अब कौन सा ऐसा मुसलमान है जो मौलवी के तबके में नहीं रहता और दूसरे इलाके में या दूसरी सोच में रहता है, कब उसके दिमाग में आएगा कि मैं भी उम्मती हूँ, मुझे भी कुछ करना है इस्लाम के लिए? आएगा? नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। जब मुआशरा में ये समझाता है कि आप मौलवी नहीं हो लिहाजा आपके ये काम नहीं है इस्लाम पे, दीन पे, फा इसका समझना, पढ़ाना, पढ़ना और आगे बताना, ये आपका काम नहीं है, ये किसका काम है? मौलवी का। तो वो सारे काम मौलवी करेगा, तो उसके दिमाग में कभी ये सोच आएगी? अगर नहीं आती तो बहुत बड़ा नुकसान, बहुत बड़ा नुकसान, बहुत बड़ा नुकसान। जब भी इस्लाम और दीन और ऐसा मसला पैदा होगा तो एक बहुत बड़ा तबका मुसलमानों का ये सोचेगा तो मेरा तो ये काम ही नहीं है। मसला मैं आपको मिसाल दूं, अगर तूफान आ जाए, पानी का रेला आ जाए, और एक घर के इर्द गिर्द चार दीवारी होती है ना, ठीक है, पानी जो है वो आ रहा है, अब इस धड़े मौलवी वाला तबका, दोनों तबके देख रहे हैं, मौलवी वाला तबका तो भागेगा कहीं दीवारें गिरने जाए पानी को रोकने, ये वो दूसरा तबका देख रहा होगा तो मेरा काम ही नहीं, उसका काम वो करता रहेगा, हालांकि वो एक ही घर के अंदर रहते हैं। एक मुहाफिज घर को लुटते तबाह होते हुए देख रहा है और समझता है कि वो काम हो रहा है तो ठीक है मेरा काम, तो उस पर कितनी बड़ी तकलीफ होती है कि मुहाफिज भी मौजूद है, उसको पता भी है कि मेरा घर है, इसमें पहले रहना है, लेकिन वो ये कहता मेरा काम ही नहीं, इससे बड़ी तकलीफ मुसलमान को क्या हो सकती है? काफिर को पता है तकसीम करो तो हुकूमत करो, तकसीम नहीं होंगे तो हमें नहीं आने देंगे मुसलमान। लिहाजा आप जिस मुसलमानों के जिस मुआशरे तबके में भी देखें यही दो सोचें, मौलवी अलहदा और दूसरा ताकतें तकसीम हो जाती हैं, दिमाग तकसीम हो जाते हैं, एनर्जी तकसीम हो जाती है, वो इत्तेहाद, वो इत्तिफाक और जो बेहतरीन दिमाग होता है वो तकसीम हो जाता है, और जिनके पास वसायल ज़राए कुवतें ताकतें होती हैं कुफार को रोकने की, वो समझते हैं, वो मुहाफिज जो होते हैं वो समझते हैं मेरा ये काम है ही नहीं। ये इतनी बड़ी दूरी की वजह से दोनों का फिर क्या हो जाता है, क्लैश हो जाता है आपस में। वो कहता है कि तुम उम्मती हो तुम ये काम नहीं करते हो, कहता मौली साहब तुम हो, तुम्हारा काम था, तुमने करना था। अब मुनाजरे, लड़ाई झगड़े, और काफिर जो है वो सारी दीवारें क्या सारा कुछ लेकर चलेगा। तो मुसलमान के अंदर ये तकसीम गलत है, ये है ही नहीं, ये हर मुस्लिम का काम है कि अगर वो जानता है तब, नहीं जानता तब, मजदूर है तब, अमीर है तब, गरीब है तब, हर लिहाज से मुसलमान को अपने इस्लाम और दीन की क्या करनी है, हिफाजत भी करनी है, उससे मोहब्बत भी करनी है, उसका फॉर्म हासिल भी करना है, उस पर अमल भी करना है। जिंदगी यही है, इससे बाहर जो जिंदगी वो जिंदगी नहीं है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نے اتنے زخم کھائے اور ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں اس ان کی زندگی میں حیات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انشاءاللہ سب سے بہترین شہید ہے طلحہ. آگے ایک حدیث وہ بھی حضرت صاحب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان علیہ یوم احد درعان, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دو دیریں جو تھیں وہ موجود تھیں. آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مغفر کے بارے میں, یعنی آپ ایسے سمجھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہیلمٹ یا جو جنگ کے اندر مغفر پہنتے ہیں ٹوپی حدید کی لوہے کی, ایک تو ہوتی ہے نا مطلب پورے جسم کے اوپر پہنتے ہیں پورا پورا لوہا ہوتا ہے وہ چیز جو ہے وہ نظر نہیں آتی جسم کی, اور سر کے اوپر بھی ایک اور ٹوپی پہنتے ہیں جس طرح ہم لوگ ہیلمٹ پہنتے ہیں وہ بھی حدید کی ہوتی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پہنی. انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم داخل مکہ عام الفتح وعلیہ مغفر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن صاب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے اوپر کیا تھا مغفر, یعنی وہ زرہ تھی نہیں درا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتاری قیل لہ ھذا ابن خطل متعلق باستار الکعبہ, صحابہ نے کہا اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اتاری. تو ایک آگے حدیث کے اندر آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک پہ امامہ تھا کالا کالے کپڑے کا امامہ تھا, اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ مغفر تھی. تو یہ دونوں میں تعارض نہیں, کیونکہ محدثین کہتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے تھے مکہ بھی فتح نہیں ہوتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راستے میں تھے تو اس وقت مغفر تھی, لیکن جب پتہ چلا کہ مشرکین مکہ جنگ نہیں کرنا چاہتے وہ انہوں نے سلنڈر کر دیا سارا کچھ, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مغفر اتار دی حدید اتار دیا پھر اور پگڑی جو ہے وہ پہن لی. اب یہاں ایک بات, ابن خطل جو تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ وہ تو بیت اللہ کے غلاف کے ساتھ چمٹا ہوا ہے, آپ نے ارشاد فرمایا اس کو قتل کر دو. حالانکہ فتح مکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہنچے آپ نے ارشاد فرمایا لا تسلیم اليوم, آج کے دن کوئی مطلب کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا, جو مسلمان جو مشرک کوئی بھی وہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ کے گھر چلا جائے گا اس کو امان ہے, بیت اللہ میں چلا جائے گا اس کو امان ہے, اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں فرمائی. اور ابن خطل کے بارے میں فرمایا اس کو نہیں چھوڑنا, وہ بیت اللہ کے خلاف کے ساتھ کیا چمٹا ہوا تھا. اب اس کا گناہ کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں قتل کروایا, چار مرد تھے چار عورتیں اور ان میں سے ابن خطل بھی تھا, اس کا مسئلہ یہ تھا ابن خطل کا, تو پہلے تو مسلمان ہوا اس کا نام عبد العزہ تھا اصل میں, کیا تھا, اور بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام عبداللہ رکھا. تو اس نے ایک تو مرتد ہو گیا اسلام کو چھوڑ دیا, اور پھر اس کا ایک غلام تھا مسلمان تھا اس کو قتل کر دیا, اور تیسرا نمبر پہ اس کی چند عورتیں تھیں اور عورتوں سے گانے بجانے اور سارا, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجو کرتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا, اشعار پڑھاتا تھا پڑھواتا تھا ان عورتوں سے, اور یہ سارے کارنامے جو ہے وہ مدینہ کے اندر وہ ایسا کرتا. تو ایک تو مرتد ہو گیا اور دوسرا مسلمان کو بھی قتل کیا, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں بھی کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جہاں بھی ہے یہ قابل رحم یہ قابل معافی. تو مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے کہ بعض کام ایسے ہوتے ہیں بعض جرائم ایسے ہوتے ہیں جو قابل معافی نہیں ہوتے, ہر گناہ قابل معافی نہیں, ہر جرم قابل معافی نہیں ہوتا, بعض گناہ ایسے ہیں کہ جن کی سزا لازمی دی جانی چاہیے, اگر وہ سزا ہو گئی تو دوسروں کے لیے عبرت بن جاتی ہے. مثلا اگر کسی بندے نے چوری کی چوری ثابت ہو گئی پتہ چل گیا پکڑا گیا گواہی سارا کچھ, اب اس کا ہاتھ کاٹا جانا چاہیے, ٹھیک ہے. اسی لیے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر میری بیٹی بھی اگر چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ, تو ان حدود کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب ایک بندے کے اوپر وہ حد جاری کی جانی لگے تو تمہارے دل کے اندر اس کے لیے نرمی پیدا نہ ہو. کیوں؟ کیونکہ اس طرح معاشرے کے اندر پھر انصاف نہیں ہوگا, معاشرے میں پھر انسان نہیں رہیں گے. حدود قائم کرتے ہوئے تمہیں اس وجہ سے, یہاں بھی ایسا ہی ہوتا ہے سعودیہ کے اندر, اگر کسی نے قتل کیا زنا کیا یا کوئی اور مسئلہ جب ثابت ہو گیا ورثہ اس کو معاف کرنے کے لیے تیار
नहीं है, किसने कत्ल किया तो उसको कत्ल कर देते। तो कुफार के अंदर आज भी कुफार के माशरे में कहा जाता है कि जो मुसलमान को गर्दन उतार देते हैं एक इंसान की, ठीक है हम उतार देते हैं किसकी, कातिल की, किसकी कातिल के लिए आपके दिल में राम पैदा हो रहा है, तो मक्तूल उसने क्या जुल्म किया था भाई, जो मर गया जिसको कत्ल किया गया उसके लिए राम नहीं है, कातिल के लिए राम है। जुर्म और सजा को सपोर्ट जब आप माशरे में करोगे तो कौन सा इंसान है जो गुनाह से रुकेगा, कातिल को तो आप सपोर्ट नहीं कर रहे ना, आप तो कर रहे हैं जुर्म को। एक कातिल को अगर आप कहते हैं राम की, एक तो चलो हम कहते हैं वो मर गया, वो तो गया ना, तो ये जिंदा है और फलां फलां इसके मसाइल ये इसको तो छोड़ दो भाई, जो मर गया तो मर गया, अब एक जिंदा उसको क्यों मारने लगे, मारने उसको नहीं लगे, जुर्म को खत्म कर रहे हैं ताकि आने वाली नस्लें, देखने वाले लोग और उस माशरे में रहने वाले लोग समझे कि अगर हमने ये भी काम किया तो फिर बचेंगे, बचेंगे नहीं। और दुनिया में जो मुआशरा आज के इस दौर के अंदर जो मुआशरा जुर्म को मुजरिम को सपोर्ट करता है उनमें जरायम की शरह पता है आपको कितनी है, एक सेकंड में एक जिना होता है जबरी यूरोप के अंदर, आप अंदाजा कर सकते हैं पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा जिना वो यूरोप में होते हैं, वो भी जबरी, जबरी जिना मालूम ज्यादती करना, हर सेकंड में वहां एक जिना होता है क्योंकि उनको पता है कि यहां जो बंदा पकड़ा गया उसको गर्दन तो उसके नहीं उतारेंगे, पड़ा रहेगा ना उसके अंदर और उस पर पूरी फिर छानबीन होती है, उसका दिमागी तवाजन ये था, वो फलां था, ये फलां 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 फलां, जुर्म को सपोर्ट करना ऐसा है कि दूसरे लोगों को फिर ताकत देना है, कुवा देना कि तुम भी आ जाओ, मसला नहीं है यहाँ कुछ होने वाला नहीं। इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर एक हद कायम कर दी जाए तो दूसरे क्यों, मुसलमानों के माशरे के अंदर क्यों ऐसा होता है कि अलग ऐलान ये काम करते हैं हुदूद को कायम करते, क्यों वजह, अगर मुजरिम को सजा देनी है या कत्ल करना है या उसको फांसी देनी है तो छुप छुपा के होना चाहिए ताकि, इस्लाम कहते हैं ना ऐसा नहीं, मखलूक को बुलाओ मैदान में सब देखें ताकि उनको दोबारा जुर्म करने की ताकत और कुव्वत उनके अंदर रहे। तो हम मुसलमान कहते हैं या फिर काफिर जो है एतराज करते हैं ये बकरी को जिबा कर देते, उसके ऊपर छुरी चला देते, उसके ऊपर छुरी चला देते, तुम्हें तो पता नहीं जिंदगी गुजारने का पता ही नहीं, तुम्हें इंसानियत का तुम्हें पता नहीं है, तुम्हें अपनी जिंदगी का पता नहीं है कि मैं मखलूक हूं, खालिक हूं, कहां से पैदा हूं, क्या हूं, कहां जाऊंगा, पता ही नहीं तुम्हें और तुम एतराज यहां करने लगे हो, तुम्हें तो अपनी फितरत का पता नहीं, अपनी जिंदगी का पता, मौत के बाद तुम्हारे साथ क्या हो तुम्हें पता ही नहीं है, और ये तो खालिक और मालिक के कवानीन है, इंसान फितरत और इल्मी दुनिया के अंदर इनका इंकार नहीं कर सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक पे वो मिफर थी, तो इब्ने खतल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको क्या कर दो, और दूसरे लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ नहीं किया जिनके कलेजे, जिनके कलेजे चबाए गए मुंह से, हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन उनके कलेजे को मुंह से दांतों से चबाया गया, इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ कर दिया, माफ किया कि नहीं, काबिले जुर्म काबिले माफी जो था वो जुर्म यानी तौबा कर लिया हजरत हिंद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, आप सल्लम ने क्या किया, माफ किया कि नहीं, काबिले माफी है, माफ कर दिया। और इसी तरह हजरत वाशी रजी अल्लाह तआला अन उन्होंने वो नेजा मारा था और हजरत हंसा रजी अल्लाह तआला को माफी तलब की, आप सल्लम ने इरशाद फरमाया आज के बाद मेरे सामने आना नहीं, तुझे माफी है, तुझे माफी है लेकिन मेरे सामने नहीं, अपने चचा का खून क्या किया, माफ किया, वो इनफरादी उनका गुनाह और जुर्म उन्होंने ऐसा किया लेकिन इज्तिमाई जो गुनाह और जुर्म है वो काबिले माफी, इज्तिमाई जुर्म कैसे, यानी जब आप किसी एक इंसान को आप कदर करते हो और फिर कदर करने के बाद तशहीर करते हो उसकी और फिर लोगों को बताते हो और जुर्रत मान और इस किस्म के, फिर वो काबिले माफी गुनाह रहता नहीं, वो कहता है अंदा भी और इस तरह भी, फिर इस्लाम कहता है कि नहीं अलल ऐलान, इसको लोगों के सामने इबरतनाक इसको सजा दे दी जाए। तो बाज़ गुनाह जो है इनफरादी और बाज़ इज्तिमाई, इज्तिमाई गुनाह अल्लाह भी कभी माफ नहीं देता, उसी वक्त अजाब नाज़िल होता है,
ये बात याद रखें, मेरा गुनाह है, मैं अपनी जिंदगी में गुनाह कर रहा हूं, अल्लाह ताला हर मुसलमान को महफूज फरमाए। तो वो गुनाह यानी कभी भी है, गलत भी है, भयानक भी है, खतरनाक भी है मेरी जिंदगी के लिए, लेकिन जो गुनाह और जो जराइम मुआशरे को खराब करेंगे अल्लाह ताला उसकी माफी नहीं देता। मसलन मैं गुनाह कर रहा हूं ना, दूसरा इंसान कर रहा है, तीसरा कर रहा है, चौथा कर रहा है, अगर सारे की सारे पब्लिक ही गुनाह के अंदर मुब्तला है, उसी वक्त अजाब मिल रहा है। अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब दुनिया पे उस वक्त क्यामत आएगी जब एक बंदा भी जमीन पर अल्लाह अल्लाह कहने वाला नहीं रहेगा। क्यामत क्या मतलब, सारे एक जैसे होंगे तो क्यामत आ जाएगी। इस वजह से मुसलमान की जिम्मेदारी है बलूगत के बाद वो जिंदगी गुजारे तो इस्लाम में, मरे भी तो इस्लाम में। यही जिंदगी है, यही सुकून है, यही अमन है, दुनिया भी यही है, आखिरत भी यही है, अगर इन मुसलमान इस्लाम पढ़ता पढ़ाता समझता उस पर अमल करता है, कोशिश करता है इसी के ऊपर जिंदगी गुजारने की, तो उसकी जिंदगी भी बेहतर है और आखिरत भी बेहतर है। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को इस्लाम पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और समझने समझाने सुनने सुनाने के बाद अल्लाह ताला हमें फैलाने के बाद उसके पर अमल करने